let's first come on to the preparation of timetable. Now, why I felt that we should first be focusing on the timetable preparation is because, my dear friends, that your exams are coming from 24th of June. I was expecting it to come from 7th or 10th June, something like that. 24th June, man, what is this? Like, in on what grounds you need this much of time, we don't know, but I can do anything. We have got our personal experience at our home that I can do anything. Mr. Pranav Moghe, do bar revision ho jayega aur do bar padke ho jana, in dono mein bahut bada farak hota hai. Right? अच्छा, कितने लोग पढ़ाई कर रहे हैं अभी भी? प्लीज रेज योर हैंड्स. रेज मतलब कट मत करना, नहीं तो मास्टर ने बोला प्लीज रेज योर हैंड, सो आई ब्रॉट द नाइफ एंड कट इट. रेज योर हैंड्स. हाथ तो लगभग सबने ऊपर किए, सारे लोग पढ़ाई कर रहे हैं. क्या बात कर रहे हो, मतलब ये तो मतलब ये बहुत ही अलग बात हो गई. ओके, सी व्हाट हैज हैपेंड इज ऑलमोस्ट एवरीवन हैज रेज्ड द हैंड. अराउंड 5-10 people are there who are not able to do the studies. Maybe due to any reason. I'll tell you one thing, that now that you have got a reasonable time for your exam preparation, what is expected and believed is that you should be covering the whole of your syllabus thoroughly, not only just by reading the paragraphs, but also by doing the proper writing practice. Now, if I talk from the perspective sans BCom exam, sans 12th exam, that is leaving those exams aside, maybe 15 days you keep aside for your BCom exams, 15 days you keep aside for your 12th exams, whomsoever is, whichever is at whichever position. Thing is what? That whatsoever has been covered till now, because I'll be needing for this topic of partnership and NPO put together, accepting problems, for the conceptual discussion of these two topics, I'll be needing maximum 8 lectures, conceptual discussion, and approximately 15 lectures for the purpose of problem solving. This is the time required. I'm seriously saying this. 20 lectures. So in all, I'm needing 25 to 28 lectures. That means by the month end, your syllabus from my side will end. Same will be the situation for EDZ also. For the subject of company law, for the topic of company law, LLP and company account, that will also get over by this March end. GB sir syllabus is also going to get over by March end. Suchirit sir syllabus will also get over by March end. BCR is already over before March end. And BCK will get finished maximum by 25th of March. Ye bhi maine extended bata diya aapko. Law will be finished in the next week itself. Yes. Uske baad mein hamare paas BCK, sorry, company law LLP or company accounts hai. Matlab kya hua? कुछ समझ पा रहे हैं आप मैं क्या कहना चाह रहा हूं? तो मेरे कहने का तात्पर्य यह है, अप्रैल फुल मंथ, मई फुल मंथ,
जून ऑलमोस्ट फुल मंथ, 24 जून, चलो 15 जून तक पकड़ते हैं, 2.5 months, full 2.5 months is the time available for preparation of your CA foundation. Mind well, my dear friends. इंटरमीडिएट के लिए हम लोग 3.5 महीने का समय देते हैं एंड दैट वी फील इज क्वाइट सफिशियंट फॉर इंटरमीडिएट. फॉर फाउंडेशन यू आर गेटिंग 2.5 मंथ, मतलब तुम्हारा इस पीरियड में 3 बार फाउंडेशन का एग्जाम देके पास हो सकता है, इतनी पढ़ाई हो सकती है. बिकॉज फाउंडेशन मल्टीप्लाइड बाय मिनिमम 3 इज इंटरमीडिएट एंड आई एम सेइंग दिस सीरियसली. टच वुड, मतलब आजकल तो जूम को हाथ लगाना चाहिए, ऐसे लैपटॉप को हाथ लगाना चाहिए, भगवान कसम, यही भगवान अपन, रोजी रोटी यू नो. ऑफ कोर्स घर में रोजी नहीं रहेगी तो रोटी कौन बनाएगा, सो रोजी रोटी की कसम. एंड दिस मच ऑफ time is there with you people. करना क्या है? करना ये है. अच्छा, मैंने पहले आपको पहले आर्ली शेड्यूल दिया हुआ है, कितने आर्स फॉर हाउ मेनी फॉर विच सब्जेक्ट. हैव आई गिवन दिस अर्लियर, विच सब्जेक्ट विल टेक हाउ मेनी आर्स? नो, ओके, चलो ठीक है. I'll give you the hourly schedule, hourly kind of requirement. December में दिया था मैंने. अच्छा, एडीजेड ने दिया था December में. ओ, लिखा हुआ है तुम्हारे पास? लिखा हुआ तो मैं मेरा समय बर्बाद कम करूंगा फिर. शिवम महिवाल, ये सवाल पूछ के तुम मचा रहे हो बवाल. मतलब हाउ कैन समवन आस्क दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन व्हेन आई एम अप टू द एंड ऑफ द सिलेबस. अबे तू मॉड्यूल नहीं देखे हो क्या बे? इज देयर सिंगल एंट्री सिस्टम इन सीए कोर्स? कहां से आते हैं ये लोग सच में? That's at CA intermediate beta, not in foundation. CA intermediate पे है. सिर्फ फर्क इतना है कि जहां तुम्हारी 12th में सोच खत्म हुई थी, उसके 2 लेवल आगे से CA intermediate की लेवल स्टार्ट होती है, right? Okay. Now he was asking whether single entry system is there in CA course. Okay. ठीक है. So you have got, ठीक से दिख रहा है सब? The subjects that you have got is accounts. I'll put maths in priority. Maths, law, BCR, economics, and BCK. Right, यही है ना? कि और भी कोई सब्जेक्ट जोड़े हैं ICA वाले? ओके, नहीं सर, इतना ही काफी है. अकाउंट्स, कंसेप्ट रिवीजन,
require around 50 hours. And problem practice. Now, when I'm talking about concept revision, I'm not only talking from the perspective of the Ekatmam notes, I'm talking from the perspective of ICAI module as well. क्योंकि ICAI मॉड्यूल ये हमारे लिए ग्रंथ है और ग्रंथ के बिना ज्ञान नहीं और अज्ञानी का ICAI की एग्जाम में कोई मान नहीं. और अगर तुम्हारा इस बात पे ध्यान नहीं तो आगे चल के जो घर वाले तुम्हारे बारे में सोच रहे थे वो तुम्हारी शान नहीं. राइट. Problems will require somewhere around 150 hours. I'm talking about sincere solving the problems. क्यों? किस basis पे मैं ये कह रहा हूं? I'm talking from the perspective of this. If you look at the page, अच्छा इसमें मुझे लगा था कि problem number भी लिखे हैं. If I count the total number of questions which are there, right? 10, 11, in fact. Then, after 11, it is 8, 19. Ke baad, 24, matlab 43. Ke baad, 21, matlab 64. Ke baad, 16 मतलब 80 के बाद 8 मतलब 88 के बाद 20 दैट इज 108 के बाद 18 दैट इज 126 के बाद 126 के बाद 11 दैट इज 137 के बाद 27 दैट इज 164 के बाद 90 दैट इज 354. राइट. 354 के बाद 354 के बाद एनपीओ है ज्यादा नहीं है 39 दैट इज 354 प्लस 39 दैट इज 393 के बाद यस 39 394 के बाद 37 मतलब ज्यादा नहीं कुछ 431 431 क्या नंबर आया है आप देखे हैं 431 इज द नंबर ऑफ क्वेश्चंस. सो इफ यू 143 CA यू नीड टू डू 431 क्वेश्चंस. Right. And forget about it. This is nonsense. And 431 questions. In the ICAI module, on an average, there are 8 questions per chapter. We have got around 14 chapters. 14, 5, 70, 14, 3, 42. That is 112. तो टोटल ज्यादा नहीं 550 क्वेश्चन करते राइट 500 एंड दिस सी दिस इज व्हाट आई कॉल ए स्ट्रेटेजिक प्रिपरेशन. सम ऑफ देम विल स्टार्ट फीलिंग कि यार मास्टर कहां इतनी गहराई में उतर रहा है मतलब व्हाट इज दिस नॉनसेंस. डू यू नो व्हेन आई वाज इन सीए फाइनल आई वाज हैविंग एन इंडेक्स जो मैं अभी थोड़ी देर में आपके साथ शेयर करने वाला हूं. आई विल बी शोइंग यू दैट हाउ आई यूज्ड टू प्रिपेयर What led me to success. Otherwise, मेरे जैसा बकवास एवरेज का बंदा कभी भी सीए नहीं बन सकता. मैं ओपनली कह रहा हूं, मैं फ्रेंकली कह रहा हूं. तो 550 problems.
on an average, because it is including bill of exchange, because it is including ADD, account current, etc., etc., on an average, मैं 10 minutes per question को अगर consider करूं, तो 5,550 minutes is what I require if I'm solving it properly, systematically, इज्जत के साथ, as if I'm writing it in the exam hall. So 5,550 minutes is what is required for the purpose of preparing, for the purpose of solving these questions. देखो कितने होशियार बच्चे हैं मेरे पास बैठे हैं. Up on 60 minutes, that comes to 92 hours. Sir, फिर हमारा काम तो 92 hours में हो जाना है. आपने जबरदस्ती में चलो 93 या 92.5 आ रहा है. 93 hours. Sir, हमारा काम 93 hours में हो जाना है. आपने जबरदस्ती 150 क्यों लगा रखे हैं? मतलब हमारा प्रेशर बढ़ा रहे हैं आप. Out of these 550 questions, you'll find at least 40% of the questions which are into the category of multiple concepts. Single question involves multiple concepts. That's the kind of situation. So if I consider 40% of it, that is 5,550 into 40%, which I am going to solve again. Chalo, 93 ka 40%. That means I'll be requiring approximately 37 hours for that. Correct. So if I am requiring 37 hours for that, 93 original, total 130 hours ka to requirement yahi ban gaya. And because you have learned the topic of inventory valuation, you have learned the topic of final accounts, you have learned the topic of consignment, which talks about something called as normal loss. If I consider 15% of this to be the normal loss that you are going to allocate, that comes to approximately 20 hours. So total gets tallied at the requirement of 150 hours. Kuch palle pada bachchu? Yes or no? Because when I'm going to present something in front of you, I am not going to present it just for the sake and heck of it. I'm going to present it with the facts on that. और ये सारे कैलकुलेशन मैंने कर रखे हैं आपके सामने. क्यों टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन मारे मैंने? दैट इज जस्ट फॉर द सेक ऑफ योर आइडेंटिटी. आपने मुझे नहीं लगता है, मतलब अभी नाउ देयर आर 80 स्टूडेंट्स सिटिंग, 78 इनफैक्ट, आउट ऑफ 78 नॉट मोर देन 7 पीपल मस्ट हैव चेक्ड दैट हाउ मेनी क्वेश्चंस इन ऑल वी आर सपोज टू सॉल्व. ऑनेस्टली कितने लोगों ने चेक किया था कि अब तक कितने प्रॉब्लम टोटल सॉल्व करने हमको इन द सब्जेक्ट ऑफ अकाउंट्स? 2, 3, 4, 5, 6 ऑफ देम. ऑनेस्टी मतलब हाथ ऊपर करने के लिए कोई भी हाथ ऊपर कर सकता है, नॉट अ बिग डील. 6 ऑफ देम. व्हाई? बिकॉज आई नो दैट दिस इज हाउ इट हैपेंस, बिकॉज वी डू नॉट डू द डिटेल्ड प्रिपरेशन. सी, ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है हमेशा, दैट प्लानिंग डन इज हाफ वर्क डन. पर वो कैसे? एंड दैट्स व्हाई यू रिक्वायर दिस टाइम टेबल कंसेप्ट एंड ऑल दैट. आई डोंट नो कितने लोग अभी भी कंफर्टेबल हैं कि जो मैं कर रहा हूं वो सही है. कितने लोगों को अभी भी फीलिंग आ रही है कि मास्टर आज फुल टाइम पास के मूड में है, तो ये लेक्चर छोड़ के चले जाएं, कहां बैंडविड्थ खराब कर रहे हैं? राइट, सम ऑफ देम मस्ट हैव स्टार्टेड हैविंग दैट फीलिंग. विद ड्यू परमिशन ऑफ योर्स, can I continue? हाँ, तो for the subject of, अब मैंने कहा, आप कहोगे सर accounts के लिए concept book में आपने दुनिया भर के पन्ने दे रखे हैं. How many pages are there in concept book? नहीं, एक हाथ दो बंदे होंगे तो उनके लिए तो मैं अलग से टाइम टेबल वाला शेड्यूल बना दूंगा. How many are there? Too many are there. There are approximately 377 pages in
your concept book, 377. But the good part is what? That concept book is given in the PPT format. 320, हाँ वो कौन कौन सा टॉपिक निकला, जॉइंट वेंचर निकला, उसके बाद रॉयल्टी निकला और रेशियो एनालिसिस, ये तीन टॉपिक निकल गए, इस वजह से दैट 377 हैज कम टू 320. ओके, 320 पेजेस. मेरी एवरेज एवरेज रीडिंग विथ अंडरस्टैंडिंग, रीडिंग विथ अंडरस्टैंडिंग कि जो स्पीड है आज की तारीख में, आई कैन कंप्लीट 20 पेजेस पर आवर. बट व्हेन आई वाज द स्टूडेंट एट दैट टाइम, दैट स्पीड ऑफ माइंड वाज अराउंड 6 to 8 पेजेस पर आवर. हमनी 6 to 8 पेजेस पर आवर. सो इफ आई कंसीडर योर स्पीड इन द सेम वे दैट यू हैव गॉट द स्पीड ऑफ से 8 पेजेस पर आवर, कंसेप्चुअल रिवीजन की बात कर रहे हैं हम लोग, कंसेप्ट बुक हैज गॉट 320 पेजेस एंड एट द सेम टाइम द आईसीएआई मॉड्यूल, जो पढ़ने वाले पन्ने हैं जहां से हमने कंसेप्ट पढ़नी है, दोज आर अप्रोक्सीमेटली 150 पेजेस, नथिंग मोर देन दैट. That is 470 pages in all. And if I consider divide by 8 ka speed, that comes to approximately 57 hours, 58 hours. But here 59, chalo theek hai, 58.75, it is 59 hours. But here my condition is that ICAI module will have lot much of information which is repetitive from the perspective of concept book. And that's why 50 hours is good enough a kind of time for the purpose of preparing the conceptual part of accounts. अब मैंने divide करके दिया, इसका मतलब ऐसा नहीं कि पहले सारे concepts खत्म कर लेंगे बाद में problem solve करेंगे. टॉपिक के कंसेप्ट खत्म करो, आईसीआई मॉड्यूल में से उसके पन्ने पढ़ो और उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व करो, आईसीआई के प्रॉब्लम सॉल्व करो, गो अहेड. दिस इज हाउ दैट प्रोसीजर शुड कंटिन्यू नाउ फॉरवर्ड. आई सेड रीड द कंसेप्ट बुक, रीड द आईसीआई मॉड्यूल, ऑफ कोर्स यू हैव योर ओन नोट्स, क्लास नोट्स, देन गो टू द प्रॉब्लम सॉल्व इन द क्लास, देन गो टू द प्रॉब्लम गिवन इन द आईसीआई मॉड्यूल. दैट मीन्स योर फर्स्ट रिविजन इज डन. फर्स्ट रिविजन इज डन, क्योंकि क्लास में तो हम लोग पढ़ ही रहे ना, उसके अलावा की बात कर रहे हैं हम लोग. डू वी नीड टू रीड ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ द ICAI मॉड्यूल फॉर द सब्जेक्ट ऑफ अकाउंट्स एक्सेप्टिंग चैप्टर 1 यूनिट 1? यस. बट सिद्धि, if you would observe that when you are answering those questions, when you are reading the ICAI module after reading the concept book, 90% of the things which are given in the ICAI module are already covered. Why I am insisting that you should refer the ICAI module is the construction, the technical language. And for that purpose, you have to go to the ICAI module. Right? तो ये तो हो गई बात तुम्हारे accounts subject की. उसी तरह से you need to do the assessment of your maths subject as well. कितने MCQ होंगे रे on an average जो सर ने तुमको दिए हैं in all total, जो भी total सब मिला के दिए हैं, बहुत. ओके, हाउ मेनी टॉपिक्स आर देयर, हाउ मेनी टॉपिक्स आर देयर इन ऑल? 16 चैप्टर्स,
19. If I count it like this, for the subject of maths, if there are 19 chapters per topic, if I am doing, let's say, 200 MCQs, right? That goes to 3,800 MCQs. अब तो ज्यादा क्लियर है ना, बराबर है ना? तो 3,800 MCQs, ICAI gives you approximately 72 seconds per MCQ, in which you read, understand, calculate, answer, and tick the correct answer. और कितने समय में करना है ये? 72 seconds. और ये 72 सेकंड तुमसे तुम्हारी ICAI भी नहीं छीन सकती, राइट? तो ये 72 सेकंड जो तुम्हारे, यार ये देखो मैं कौन से टॉपिक पे हूं, डॉट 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 डॉट, हुम सो एवर इट इज दैट डॉट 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 इज आस्किंग मी, सर हमारे मैराथन लेक्चर हैं नहीं होंगे क्या? अरे तुमको क्या लकवा मार गया है बे कि तुम्हारे दिमाग में कुछ बचा नहीं, सब पैदल हो गया है? सीरियसली व्हाट आर वी टॉकिंग, व्हाट आर यू आस्किंग? थोड़ा सा तो लिंकेज लगा, हाँ मैं खत्म कर लूं उसके बाद तुम ऐसे सवाल पूछो, मुझे समझ भी आए। और मैंने अब आज तक के कभी कहा है कि मैंने मैराथन लेक्चर नहीं कंडक्ट करने, आई विल नॉट बी टेकिंग द मैराथन लेक्चर्स, देयर विल बी नो मैराथन लेक्चर्स एटसेट्रा एटसेट्रा। कहे ये सवाल, क्या कर रहे हैं हम लोग, क्या पूछ रहे हैं? कुछ मतलब ठीक है ना, सवाल है मन में, पूछो, बवाल मत मचाओ यार। सो 3,800 MCQs, एंड इफ आई एड लेट्स से 10% मोर MCQs हैं हमारे पास, और कहीं कहीं से अलग अलग जगहों से आते हैं, 400 MCQs का खजाना हमारे पास ऑन ऑल द टॉपिक्स पुट टुगेदर, दैट इज 4,200 MCQs. इफ आई एम टॉक अजिंक्य, आई एम टेकिंग 200 MCQs ऑन ईच चैप्टर, दैट इज क्वाइट इनफ। 200 MCQ भाई। सो इफ आई टेक द ICAI स्टैंडर्ड 4,200 भागीले 72, नहीं गुणीले 72, गुणीले 72 भागीले 60, भागीले 60, यू रिक्वायर 84 आवर्स फॉर दिस विथ ICAI स्टैंडर्ड्स। व्हाट आई डिड, 4,200 MCQs इनटू 72 सेकंड्स पर MCQ डिवाइड बाय 60 सेकंड्स पर सॉरी 60 seconds for calculating in converting it in minutes, divided by 60 again for converting it in hours, that comes to 84 hours. How many? 84. That's it. And if I consider plus 50% time, suppose, क्योंकि सर हर चीज 72 सेकंड में हो जाए ऐसा जरूरी नहीं है. So if I consider plus 50% time on this, that gives you 42 hours, that is 126 hours is what is required for MCQ solving. Yes, Yuna, go ahead. So maths mein MCQ solving will require 125 hours. And again, here also you have to revise through the concepts. Halanki wo MCQ solve karte karte ho jayega, but for that, again, if I consider 50 hours, I'll require 175 hours. We are talking about the thorough studies, right? 200 hours for
accounts, 175 hours will be required for the subject of maths. And I'm not talking about keeping even one topic aside, keeping even one concept aside. I am talking about the thorough preparation of the ICI module. Right. And then let's come to the subject of law. Don't feel low when it comes to law. Let's go to ICAI.org. Aray, Mr. Abbas, I have already considered 50% above the ICI standard. That means 72 into 1.5, that is 108 divided by 60. Already 2 minute consider kar liye bhai. But ICI won't give you 2 minutes. ICI is going to give you the time that is allotted to everyone. For the subject of law, ICAI module, if you refer, kitna panna hai re? Apna notes is somewhere around 120 pages, right? Okay, no problem. Law. Class notes is 187. Module. Indian Contract Act 178 bhai, jaise grahakache samadhan het amcha santosh. No? Then, for the subject of soga, jisme banata hai hamara shoga, is 65 + 6 = 71. Soga is, अरे यार तुम लोग का एक तो pages भी decide नहीं हो रहा है. 71. Right. Partnership. 46 + 14 = 50. IPA is 60. LLP is 25. And Companies Act is 40. Company is 40. So if I consider it like that, 60, 125, 196, 205, 315. 315 ICAI module and grand total is 502 pages, including ICAI module. Including ICAI module. Concept. Will include what? Reading and note making. Again, हम लोग आठ पन्ने की ही स्पीड से बात करेंगे, इससे ज्यादा की स्पीड से बात भी नहीं करेंगे. 502 pages, my dear friends, require approximately how many hours? 62.5 hours. Isn't it? Look at it. 502 divided by 8 panne ki speed, 63 hours. Reading with notes making. Correct. And writing practice.
practice is utmost necessary. अगर आप डेली 1 आवर का राइटिंग प्रैक्टिस टारगेट करते हो, इन 1 आवर यू कैन नॉट राइट मोर देन 3 पेजेस. कॉपी पेस्ट भी जब करते हैं 3 पेजेस हाईएस्ट, इतना ही आपका स्पीड है, इससे ज्यादा स्पीड नहीं आएगा, खींच खींच के 4. सो इफ आई डिसाइड ओनली टू राइट द ICAI मॉड्यूल दैट इज 300 पेजेस, क्योंकि इसमें से अप्रोक्सीमेटली 20% ऑफ द पेजेस निकल जाएंगे बिकॉज 315 × 0.8 बिकॉज इट कवर्स 300 × 15 × 0.8 you are doing writing practice daily. So if you consider, very good, 4 pages per hour ka speed, and if you consider only the writing of it, writing of text and not of the additional MCQs and questions, etc., that will require 63 hours. So in all, you will require 125 hours thorough study of the subject of law. I'm not yet touched upon this. क्योंकि तुम्हारे पास समय है इसलिए मैं थोड़ा सा extended बात कर रहा हूँ, क्योंकि यही सारी चीजें I cut short when it comes to the normal exam timings. आपके लिए दिक्कत क्या थी अब तक पता है कि हमारे पास समय तो, वो समय में करना क्या ये पता नहीं है. अब क्या करना है वो अगर पता चल जाए तो हम हमारे पते तक सही पहुंच जाएंगे ऐसा लग रहा है. Sincerely, how many of you had this kind of doubt कि हमने exactly इस period में करना क्या है भाई? Right? Now that will be more clear for you people. कि हमने exactly क्या करना है? Right? Economics. Conceptual understanding means the class notes and the ICAI module reading and notes making will hardly require 30 hours. I'm serious about this. What I'm mentioning is absolute fact. That does not mean you have to ignore the subject of economics. Koi nahi ho jayega, akhri mein karenge. You cannot. And MCQ practice for this will require approximately 45 hours. Nothing more than that. क्योंकि 200 MCQs पर टॉपिक भी अगर मैं कंसीडर कर लूं, 300 थियोरेटिकल सब्जेक्ट है इसलिए, हालांकि मैथ्स में ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, 300 MCQs भी अगर पकड़ लूं, स्कैनर ये वो सब कुछ उठा के पढ़ लिए हम, 5 ही तो टॉपिक है, तो 5 चैप्टर 300, 1500 MCQ, सो 1500 MCQ भागी ले, सॉरी गुणी ले 72 / 60 / 60 एग्जैक्ट 30 आवर्स का कैलकुलेशन आया है. उसमें 50% और जोड़ दिए तो 45 घंटे, ज्यादा टाइम लिखे हैं. सो विल रिक्वायर अप्रोक्सीमेटली 75 आवर्स फॉर दिस. BCR again with the same practice, writing with the conceptual understanding will require approximately 40 hours, nothing more than that. Tum kitna bhi kar lo, 40 ghante se zyada tum isko seh bhi nahi paoge. Factfully keh raha hu, BCR same is the case for BCK. Padhne mein sunne mein bahut acha lagta hai sir, yaad hi nahi rehta hai, seedhe MCQ practice kare wahi feel good hai. So this will again require approximately 40 hours. Am I bringing something in front of you? Am I bringing something which is useful to you all? So now let me
try to make a summary. और उसके बाद मेरी वाली स्ट्रेटेजी है तुमको बताएगा. अकाउंट्स 200, ये भी मैंने 200 क्यों लिखा, क्योंकि आपको प्रॉब्लम प्रैक्टिस करनी होती है. जब आप प्रॉब्लम प्रैक्टिस करने जाते हो तो आपका समय ज्यादा जाता है. अदरवाइज मैथ्स एंड अकाउंट्स नॉर्मली रिक्वायर द सिमिलर काइंड ऑफ टाइम फॉर प्रिपरेशन. मैथ्स वी कैलकुलेटेड हाउ मेनी आवर्स, 175. लॉ विथ राइटिंग प्रैक्टिस वी कंसीडर्ड 125 आवर्स. इकोनॉमिक्स विथ एमसीक्यू सॉल्विंग वी कंसीडर्ड 75 आवर्स. BCR with writing practice we considered 40 hours. BCK with MCQ practice we considered 40 hours. That goes to approximately 655 hours. Mind well, my dear friends. Agar sach mein, matlab dil se bol raha hu abhi, agar sach mein tum log ye kar liye na, ये 655 आवर्स का प्रिपरेशन ये सच में अगर कर लिए ना, तो कौन मतलब किसके हाथ में ताकत है कि तुमको फेल करके दिखा दे. नहीं, मैं सीरियसली कह रहा हूं. इफ यू सीरियसली डू दिस, इफ यू आर सिंसियर इनफ टू डू दिस, यू विल बी एबल टू गेट इट थ्रू. नो, दैट इज नॉट 28 डेज कार्तिक, डोंट कंसीडर इट लाइक दैट. टॉप पर सी जानवी, वैसे भी तू लड़की है, टॉप तो तू ही पहनेगी, हम बंदे लोग थोड़े से टॉप पहनेंगे. पर मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि कितना मार्क मिलेगा, क्या मिलेगा, दैट इज इररिलेवेंट, सिंसियरली इररिलेवेंट. मार्क्स हैज नो वैल्यू इफ दैट हैज नॉट कम आफ्टर डूइंग द हार्ड वर्क. और तुमने सच में अगर हार्डवर्क किया हुआ है तो तुमको इतना सेटिस्फेक्शन होना चाहिए, यार मैंने मेहनत कर ली, राइट. अब कैलकुलेशन की फर्दर बारी आई. आई विल नॉट कंसीडर मार्च इनटू दिस. हाउएवर इन मार्च यू आर सपोज टू डू द डेली रिवीजन ऑन अ रेगुलर बेसिस. जो आप अभी तक करते आए हो वो कंटिन्यू करना है. मार्च में आपने छोड़ देना, ऐसा नहीं है कि सर ने कहा अप्रैल से स्टडी स्टार्ट करनी है तो अप्रैल से ही करेंगे. Only from notes and not from module for law. Mugdha, I have already given the answer to this particular question very sincerely earlier also. Not as a teacher, not as a faculty at Ekatvam, but as a student of the ICAI. But as a senior of yours in the curriculum. Ki bhaiya baaki sab chhod dena, ICAI module mat chhodna. Ultimately, ICI is going to ask you the question from where? What is the language that they are expecting from you? Is the ICI module. So, granth pinne pade bagar gyan nahi. Aur bin gyan hum agyani. Aur jo ho gaye hum agyani, to kaise pilayega ICAI humko pani? Right. So 655 hours. Let me come to that. April, I'm talking from the perspective that you are doing the revision. You are doing the thorough preparation on a detailed basis. Ke 30 din. May ke 31 din. I'm not yet considering June. Ishika, aaj to tu bhi ekdam poet jaise ho rahi hai. So 61 days. If you calculate it like that, beta, 655 divide 61, that goes to approximately 11 hours per day. आप कहोगे सर ये तो नाइन साफ ही हो गई, मतलब हाथ ही हो गई ये तो, मतलब अरे बिट सियोना, आई एम नॉट कंसिडरिंग मार्च. आई हैव केप्ट मार्च फुल्ली असाइड, सो दैट बाय इटसेल्फ शुड सेट ऑफ योर डीकॉम एग्जाम्स और नॉट.
और अगर सपोज बीकॉम एग्जाम आ भी जाती है बीच में, तो 2 आवर्स का स्टडीज इज गुड इनफ फॉर बीकॉम एग्जाम, उससे ज्यादा पढ़ाई करोगे फेल हो जाओगे, राइट? ओके, सो बीकॉम के लिए एग्जाम के एक दिन पहले ही पढ़ाई करना, उससे ज्यादा पढ़ाई करना मत, नहीं तो आईसीआई पाप देगी आपको। 2 घंटे भी क्यों कर रहे हैं, हाथ धोगी बेटा, घर वालों को भी तो दिखाना है कि हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं बीकॉम के लिए। 12th वालों की कहानी थोड़ी सी अलग है, मैं 12th वालों के अलग से बात करता हूं, रुक जाओ, 12th वाले बाद में मुझसे बात करना। यहाँ गूगल पढ़ाई कर, अरे गूगल नहीं, फॉर बीकॉम इफ यू आर इन पुणे, यू जस्ट गो परचेज द शार्प नोट्स, स्टडी फ्रॉम इट शार्पेस्ट एंड गेट द शार्पेस्ट मार्क्स, राइट? सो 11 आवर्स पर डे, आप कहोगे सर ये तो बहुत बेइज्जती होगी, बहुत नाइंसाफी होगी, 11 आवर्स वापस से, तो हम लोग क्लास करें या पढ़ाई करें, क्या करें, क्या कहां से लाए 11 घंटे? अरे बाबा, मैंने अभी अभी कहा कि आपका सिलेबस लगभग लगभग 21 मार्च तक सारे सब्जेक्ट्स का खत्म हो जाना है, खींच खींच भी लिया तो 2-4 अप्रैल तक, उससे ज्यादा तो नहीं चलने वाला है, एंड इफ दैट्स द काइंड ऑफ सिचुएशन, देन जो 6 आवर्स यू आर गिविंग फॉर क्लास, इनफैक्ट करंटली यू आर गिविंग 7.5 आवर्स, सुबह 10 बजे चालू हो जाती तुम्हारी क्लास, 7 आवर्स करंटली, करेक्ट? एंड वॉट एवर 4 आवर्स का स्टडी दैट यू आर डूइंग ऑन करंटली, आई एम आस्किंग फॉर द सेम 11 आवर्स और नॉट? यू आर नॉट टॉकिंग अबाउट समथिंग एडिशनल, समथिंग न्यू, समथिंग फैंटास्टिक। योर लाइफ रिमेन्स एज स्मूथ एज इट इज इवन टूडे, राइट? है ना कमाल की बात। लास्ट पॉइंट नाउ फॉर दिस होल थिंग, वो जो 20 दिन बचेंगे ना उसके बाद, वो जो 20 दिन बचेंगे ना, उसमें आने वाली है तुम्हारे पास टेस्ट सीरीज, फुल सिलेबस की टेस्ट सीरीज, उसमें आने वाले तुम्हारे मैराथन लेक्चर्स, एंड फॉर दोज मैराथन लेक्चर्स, फॉर दैट टेस्ट सीरीज, यू नीड टू स्पेयर योरसेल्फ, एंड इसीलिए टारगेट ऐसा रखना कि लगभग लगभग 25 मई तक हमारा सिलेबस पूरा पढ़ के लिख के प्रॉब्लम सॉल्व करके, लिटरली एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रफ कैलकुलेशन नहीं, कैलकुलेटर पे सॉल्व करके नहीं, हो जाना चाहिए। अगर वो हो जाता है तो आई एम डेड श्योर, ये जो 75 अभी मेरे सामने बैठे हैं ना सुबह, मतलब जब से मैंने लेक्चर अटेंड स्टार्ट किया है तब से अब तक 75 कंटिन्यूएशन में है, ये 75 के 75 मेरे पास पेड़े लेके आने वाले हैं। आई एम सेइंग दिस वेरी सिंसियरली, वेरी ऑनेस्टली, फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट आई एम स्पीकिंग व्हाटसोएवर इट इज, ये सारे के सारे मेरे पास पेड़े लेके आने वाले हैं सर, इंटरमीडिएट शुरू हो गया, राइट? आई एम सीरियसली सेइंग दिस। अब माय स्ट्रेटजी, व्हाट आई यूज्ड टू डू, इनफैक्ट उसके बाद मैंने बहुत सारे लोगों को बताई है, कुछ लोगों ने फॉलो किया है, उसका फायदा मिला है, और जो लोग नहीं करते हैं वो तो उन्हीं का मन है, राइट? फॉर ईच ऑफ द सब्जेक्ट आई यूज टू मेक एन इंडेक्स, लेट्स टेक द एग्जाम्पल ऑफ सब्जेक्ट ऑफ अकाउंट्स, ये मैं सेपरेट इंडेक्स हमेशा बनाया करता था, टिल व्हाट डेट वी कैन वॉच द लेक्चर ऑन ई लर्निंग ऐप, टिल द डेट ऑन विच योर एग्जाम स्टार्ट्स, दैट इज 23rd of June, तब तक तुम ये रिकॉर्डेड लेक्चर देख सकते हो। बड़ा ही मतलब टेक्निकल सवाल है, हमारे पैसे कब तक वसूल कर सकते हैं हम लोग, दैट काइंड ऑफ थिंग, नहीं उसके बाद नहीं, एक बार एग्जाम खत्म उसके बाद नहीं, हाँ ड्यूरिंग एग्जाम यू कैन डू इट, पर तब तुमको समय नहीं मिलेगा बेटा, तब गोइंग बैक टू द लेक्चर, सीइंग, सर्चिंग, दैट बिकम्स डिफिकल्ट, सो यू वोंट बी एबल टू डू दैट।
इसीलिए मैंने डायरेक्टली कहा। ओके आऊं अब। यस नाउ व्हाट आई यूज्ड टू डू इज आई यूज्ड टू गो टू द टॉपिक्स एज टू व्हाट अकाउंटिंग प्रोसेस rectification of error, bank reconciliation statement, inventory, depreciation, and so on and so forth. इस तरह से मैं chapters के नाम लिखता था. Then concepts. Let's say in accounting process, what kind of concept is there? Journal is there, subsidiary book is there, accounting equation approach is there, modern approach is there, types of accounts is there. So there are around 7 concepts. Capital revenue concept is there, contingent asset liability concept is there. So that 7 concepts are there, or say 10 concepts. Approximately एक concept को revise करने के लिए मुझे कितना समय लगेगा? I'll require say 15 minutes per concept, so I'll be requiring 2.5 hours. Planning up, planning मतलब thorough. इस बात में मैं बहुत तगड़ा था, especially when it was my CA final. फिर तब तक अक्कल आ गई थी. Rectification में क्या concept है? Recording errors, posting errors, casting errors, balancing errors, carry forward errors. Rectification in the same financial year, rectification in the subsequent financial year, rectification before preparation of the trial balance. Right? So these were the 8 concepts in that. 8 concepts. Revise karne ke liye on an average 5 minute ek concept ko 40 minute 1 hour will be enough for concept revision. BRS mein kya concept hai? Normal process of reconciliation, types of balances, casting error, adjusted cash book. कैश कहीं पे भी एडजस्ट नहीं करते हैं. एडजस्टेड कैश बुक नाम की कंसेप्ट है. अराउंड 5 कंसेप्ट्स आर देयर. इन्वेंटरी अराउंड 7 कंसेप्ट्स आर देयर. डेप्रिसिएशन अराउंड 10 कंसेप्ट्स. दिस इज व्हाट आई विल राइट एंड आई विल राइट दैट हाउ मच टाइम आई विल बी रिक्वायरिंग अप्रोक्सीमेटली फॉर कंसेप्चुअल रिविजन एंड दिस विल बी डन एवरी टाइम आई रीस्टार्ट दैट पर्टिकुलर टॉपिक. एवरी टाइम आई एम डूइंग द रिविजन ऑफ द टॉपिक एट दैट टाइम आई विल पिक अप दैट पर्टिकुलर कंसेप्चुअल पार्ट फर्स्ट. क्योंकि इन ऑल जब ये आर्ली एलोकेशन करोगे ना तब तुमको रियलाइज होगा यार ये सब तो 25 घंटे में हो गया. मास्टर ने 50 घंटे कहां से लिखवा दिए. बिकॉज यू विल बी डूइंग इट ट्वाइस. देन आई यूज्ड टू राइट प्रॉब्लम्स. फर्स्ट टाइम जब प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा तो कितना प्रॉब्लम, टोटल नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स. अकाउंटिंग प्रोसेस टोटल नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स आर कहां गया 11, रेक्टिफिकेशन 8, बीआरएस 8. ये मैं सिर्फ नोट्स की बात कर रहा हूं. प्लस आईसीआई मॉड्यूल जो भी नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे. एंड देन ऑन एन एवरेज अब अकाउंटिंग प्रोसेस का अगर प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूं तो यहां मेहनत ज्यादा दिमाग कम लगता है पर समय तो लगेगा. सो दैट विल रिक्वायर अराउंड से 20 मिनट्स पर क्वेश्चन. देन रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर जब करूंगा so it will hardly require 7 to 8 minutes per question. BRS 7 to 8 minutes per question on an average basis I'm talking about. So how many hours will be required for the first revision? Second revision mein how many? Now 11 plus let's say ICI module mein kuch 10 question diye hain, 21. So next revision mein main isme se sirf 5 hi karne wala hu kyunki ye topic utna koi gehrai wala hai nahi. Rectification mein 8 ICI module mein diye hain, next time pe main isme se 6 questions karta hu. BRS में 8, ICI मॉड्यूल में 10 दिए हुए, नेक्स्ट टाइम वापस 6 करता हूं. जो डिफिकल्ट, जो काइंड ऑफ 3 स्टार एंड अबव कैटेगरी काइंड ऑफ क्वेश्चंस है, मल्टी कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस. एंड लाइक दिस आई आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम्स, बट एट दैट टाइम आई विल बी रिक्वायरिंग मोर टाइम फॉर सॉल्विंग दोस प्रॉब्लम्स एंड देयरफॉर आई गिव मोर टाइम देयर, एलोकेट मोर टाइम देयर. एंड लाइक दिस व्हेन आई यूज्ड टू प्रिपेयर एंड देन देयर यूज्ड टू बी वन कॉलम केप्ट ब्लैंक. In the case of concept, there will be 2 columns. First, second, our requirement ke baad mein, there used to be a column. Iske baad mein bhi hours, second ke baad mein hours, aur uske baad mein uske columns. I used to literally do it like this. Aur phir,
क्या मैंने पहली बार कंसेप्ट पढ़ी? पढ़ी. क्या मैंने सारे के सारे प्रॉब्लम सॉल्व किए? किए. क्या मैंने सेकंड टाइम पढ़ा? किया. किया. लाइक दिस आई वुड कीप पुटिंग द टिक मार्क्स ऑन ऑल दोस टॉपिक्स. व्हाट हैपेंस बिकॉज ऑफ दिस माय डियर फ्रेंड्स, व्हेन आई स्टार्ट पुटिंग दोस टिक मार्क्स इन दैट इंडेक्स, ऑटोमेटिकली स्टार्ट शोइंग वेयर डू आई स्टैंड, हाउ मच इज डन, हाउ मच इज टू बी डन, हाउ मच इज द फर्दर रिक्वायरमेंट. And when I do with this, the moment I start seeing more than 60% ticks, more than 70% ticks on this particular page, it gives me the immense amount of confidence. अब ये जरूरी नहीं कि जिस sequence में आपने index बनाया उसी sequence में आपने question आपने preparation करना चाहिए. Sequence can be anything. That's fantastic. Sanskrit. Sense is what? Sanskriti? Sense. In whatsoever you do, whatsoever way you do, remember one thing. अगर ये वाली सीट आपके सामने आ जाए, वैसा ही लॉ के लिए जब बनाओगे तो कंसेप्चुअल रिविजन राइटिंग प्रैक्टिस, कंसेप्चुअल रिविजन राइटिंग प्रैक्टिस. और जब वो टिक लगना चालू होते हैं ना, मतलब वो जो कॉन्फिडेंस आता है ना अंदर से, वो जो फील आता है ना, दैट इज अनकाउंटेबल. एंड दैट विल सीरियसली क्रिएट अ बिग अमाउंट ऑफ लैप डिफरेंस. लैप्स टू लैप्स मोर इज व्हाट यू हैव एट दैट टाइम. तो मैंने जो इतना समय लगाया ना, डेढ़ घंटा, मैं तुमको सवा घंटा एक ही चीज कहानी सिखा रहा हूं, समझा रहा हूं, मुझे लगता है कि ये तुम्हारे पल्ले पड़ी है. और अगर इस पूरी क्लास में से 10% लोग भी ये फॉलो करने लग गए ना, अगर मतलब 10-15 लोग भी अगर ये स्टार्ट कर गए ना, 10% नहीं पर 10-15 लोग भी अगर ये स्टार्ट कर गए, तो माय लेक्चर इज सक्सेस इज व्हाट आई बिलीव. हाउएवर I know it will surely be more than 10 to 15 people who will be doing this and they will literally follow it. We'll meet tomorrow and start partnership. Right? Thank you.